नमस्कार न्यूज टूडेंट इंडिया में आप लोगों का स्वागत है मैं राज साहनी और इस वक्त एक बड़ी तथा दुखद खबर लेकर आए हैं बिल्कुल सही साढ़े चार वर्षीय एक छोटी सी बच्ची के साथ दुष्कर्म किया गया है एक 16 से 17 साल युवक द्वारा आप सभी को बताने की कोशिश करेंगे यह जो घटना घटी है वह उत्तर दिनाजपुर जिले के इस्लामपुर पौरसभा से सटा हुआ इलाका श्यालतोर मध्य पारा इलाके में घटना जो है वो कल की है जब यह छोटी सी बच्ची स्कूल से आती है अपने घर में तथा अपने घर में आने के बाद इसके पिताजी जो हैं वह काम करते हैं उनका दुकान है तथा यह जो छोटी सी बच्ची है उसके माता जो है उसके दीदी को लाने के लिए स्कूल जाती है तथा यह छोटी सी बच्ची जो है स्कूल से अपने घर आती है और घर में अकेली थी उसी वक्त पड़ोस के ही एक सत्रह वर्षीय युवक द्वारा उसे प्रलोभन देकर एक नया निर्माण रहित घर में उस छोटी सी बच्ची को ले जाया जाता है तथा उसके साथ दुष्कर्म किया जाता है लगभग कुछ घंटे बीत जाने के बाद यह बच्ची जब घर में रहती है अचानक से परिवार के लोगों को माता पिता को महसूस होता है कि बच्ची की तबीयत जो है बिगड़ती जा रही है बार बार बच्ची से पूछताछ की जाती है लेकिन बच्ची जो है कुछ नहीं कहती है यहाँ तक कि आ, उसके उठने बैठने तथा चलने में भी काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था उसके बाद परिवार के लोग उस छोटी सी बच्ची को लेकर डॉक्टर के पास आते हैं तथा डॉक्टर उन्हें सलाह देते हैं कि आप इस छोटी सी बच्चे से जो है बातचीत कीजिए तथा इसके साथ क्या घटना घटी है यह जानने की कोशिश कीजिए क्योंकि जिस तरह की इनकी तबीयत खराब हुई है यह नॉर्मल तबीयत खराब नहीं है तो आप जो है छोटी सी बच्ची से पूछताछ कीजिए उसके बाद जब इस छोटी सी बच्ची की माँ था उससे पूछती है तब वह छोटी सी बच्ची जो है सारी बातें बताता है कि परोस के ही एक छोटे से ए, 16 से 17 साल युवक जो है उस बच्ची को प्रलोभन देकर जो है ले जाता है परोस के ही जो है एक नवनिर्मित जो नया जो घर मकान बन रहा था उस मकान में तथा वहाँ पर उसके साथ दुष्कर्म किया जाता है तथा दुष्कर्म करने के बाद उसे धमकी दी जाती है कि तुम यह जो बात है किसी को ना बताना और ठीक आज जो है इस बच्ची को इस्लामपुर जो है सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है तथा परिवार द्वारा इस्लामपुर थाने में लिखित अभियोग किया गया है तथा लिखित अभियोग करने के बाद उस 16 से 17 साल वर्षीय जो युवक है उसको जो है फिलहाल इस्लामपुर थाने की पुलिस गिरफ्तार की है साथ ही साथ परिवार का जो अभियोग है आपको बताने की कोशिश करेंगे परिवार का जो अभियोग है वह यह है कि इस तरह की घटना इससे पहले भी जो है यह युवक जो है पहले भी कर चुका है जिस कारण से परिवार जो है काफ़ी डरा हुआ है तथा आपको बताने की कोशिश करेंगे प्रशासन के पास एक तरह से गुहार लगा रहा है कि इस परिवार को न्याय मिले साथ ही साथ बताने की कोशिश करेंगे यह छोटी सी बच्ची जो जिसका उम्र लगभग चार से साढ़े चार साल बताया जा रहा है यह नर्सरी क्लास में पढ़ाई करती है एक प्राइवेट स्कूल में तथा इस छोटी सी बच्ची के साथ इतना जो है दर्दनाक दुष्कर्म जैसी घटना हुई है और ऐसा ही अभियोग जो है परिवार से किया जा रहा है क्या कहना है परिवार के लोगों का आप लोगों के सामने हम लोग रखने की कोशिश करेंगे साथ ही साथ जो अभियुक्त है जिसको गिरफ्तार किया गया है नाबालिग होने के कारण उसका नाम जो है हम लोग आप लोगों के सामने नहीं बता रहे हैं लेकिन छोटे छोटे जो बच्चे हैं उसके परिवार से अवश्य जो है अनुरोध करने की कोशिश करेंगे कि आप अपने बच्चों को सुरक्षित रखें आसपास जो है अभी भी समाज में कुछ ऐसे युवक या फिर व्यक्ति हैं जो छोटे छोटे बच्चियों को प्रलोभन देकर उसके साथ दुष्कर्म करते हैं क्या कहना है परिवार के लोगों का चलिए आप लोग मेल स्कूल थे आससे आसार जोर नहीं पास निल्डिंगे ওই নতুন বানাচ্ছে ওখানে নিয়ে কি খারাপ কি কাম করছে করার পরে মানে মেয়েটা আমার বাড়িতে আসে কান্নাকাটি করছে কিছু কাউকে কিছু বলে না তারপরে ওর মাকে বলে মা আমার পিছনে ব্যথা করে আমি বসতে পারি না দাঁড়াতে পারি না উঠে বসতে পারে না তারপরে ওর মা ওকে নিয়ে ডাক্তারের কাছে গেলো তো ডাক্তার বলছে যে না এটা অন্য কিছু না বাচ্চাকে জিজ্ঞাসা করে ও কেউ কিছু করছে তারপরে বাচ্চা ভয়তে বলছে যে হ্যাঁ মা আমাকে এরকম ওই পাশের বাড়ির ছেলেটার সাথে এরকম এরকম করছে আর তারপর থেকে আমাকে ভয় দেখাইছে যদি এরকম কাউকে বলিস তাহলে তোকে আরও পিটাবো তারপর ও আর ভয়তে কালকে কিছু বলেনি আজকে সব ও মাকে বলছে হ্যাঁ কাল কালকে স্কুল থেকে আসছে বারোটা সাড়ে বারোটার দিকে তারপরে এই ঘটনা বাড়িতে আমার ওয়াইফ গেছিলো বড়ো মেয়েকে আনতে আর ছোটো মেয়েটা বাড়িতে ছিল বাড়িতে তো ছিল না কেউ বাড়ি ফাঁকাই ছিল হ্যাঁ ওই বাচ্চাটাকে পাশের বাড়ির ছেলেটা মানে একটা বাড়ির পাশে ওখানে একটা নতুন ফাঁকা বিল্ডিং ছিল ওই বিল্ডিংয়ে নিয়ে গেছে নতুন করে বানাচ্ছে না ওই বাড়িটা নতুন করে বানাচ্ছে এখন ওই বাড়িটা কমপ্লিট হয়নি আপনার বাড়িতে কেউ ছিল না না তখন বাড়িতে কেউ ছিল না এখন এই মুহূর্তে হ্যাঁ থানায় কমপ্লেন করে আসছি লিখিত হ্যাঁ লিখিত অভিযোগ করা হয়েছে হ্যাঁ যে ছেলেটা মানে যে ছেলেটা এই কাজ করছে শুধু ওকে উঠায় নিয়ে আসছে কিন্তু ওর সঙ্গে ওর কাকা কাকি সবাই জড়িত আছে আগে পাশে গ্রামের আশেপাশের এরকম দুই একটা বাচ্চার সাথে এরকম করছে তখন গ্রামের লোকজন ওকে বলছে যে বলছে ওর কাকা কাকি যে আমরা কিছু করতে পারবো না যা করার তোমরাই শাসন করে দেবা এর এরপরে এই বাচ্চাটা আর শোনে না তো লাস্টে মাস্টে আজকে আমার মেয়ের সাথে যখন এরকম হয়েছে আমি চাই যেন আর কারোর সাথে এরকম না হোক কিন্তু ওর কঠিন শাস্তি চাই আর আমার পাশে যেন এরকম কোনো ফ্যামিলি না থাকে আমি সরকারের কাছে এটাই আবদার করতে চাই ও যেন আমার পাশে না থাকে কারণ আমার তো আশেপাশে বাড়ি তো কম আর আমি আমার ওয়াইফ আমার দুই মেয়ে আমার বাড়িতে ওরকম ছেলে নাই যে থাকবে বাড়িতে কারণ ওখানে আমি তাহলে কিভাবে থাকব। কার সাহায্যে থাকবো ওখানে আমি ওই ছেলে যদি ওখানে থাকে তাহলে আমি কিভাবে বাঁচবো তাহলে হয়তো আমাকে সুইসাইড করতে হবে আজকে আমার সাড়ে চার বছর মেয়ের বয়স আজকে আমার মেয়েটা যদি দশ বারো বছর বয়স হতো তাহলে কীভাবে বাঁচতাম আমি কোথায় এখন সুপার স্পেশালিটিস হসপিটালে আছে ভর্তি আছে চিকিৎসা চলছে ঘটনাটা জানতে পারলাম মানে বাচ্চাটা কান্না করতেছে মানে উঠে দাঁড়াতে পারতেছে না ও মা বলে যে ওকে ডাক্তার কাছে নিয়ে যাবো চলো তো ডাক্তারবাবু বলছে ডাক্তারবাবুর কাছে নিয়ে যাওয়ার পর বলছে না এটা এমনি কোনো প্রবলেম নেই কিন্তু বাচ্চাটা কোথায় কিছু করছে

প্রশাসনের কাছে এখন আমার আশেপাশে ভাই আছে দাদা আছে তারা সবাই যেটা ভালো করবে আমি চাচ্ছি যে এরকম একটা ফ্যামিলি যেন আমার পাশে না থাকে আর ওরকম ফ্যামিলি পাশে থাকলে আমি বাঁচতে পারবো না হয়তো আমাকে নিজেকে সুইসাইড করতে হবে আর নাহলে ওকে সরাইতে হবে